आपके लिए यह जानना भी जरूरी है कि पाकिस्तान को नर्क क्यों कहा जाता है। इसकी बहुत सारी वजह एक एक करके आपको बताता हूं। पहली वजह यह है कि पाकिस्तान आतंकवाद का अड्डा बन चुका है। पाकिस्तान आतंकवाद पर सालाना 6,40,000 लाख करोड़ रुपए खर्च करता है। दूसरी वजह ब्रिटिश सरकार के मुताबिक दुनिया भर में रची जाने वाली 70% आतंक की साजिशें पाकिस्तान में की जाती हैं। अमेरिकी सेना के बड़े अधिकारी कहते हैं कि पाकिस्तान ही दुनिया में आतंक फैला रहा है। ये वक्त है इंडिया के लिए कि पाकिस्तान के साथ एक सीरियस लिमिटेड वॉर करे, और वो करना चाहते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं रह गया है। और अगर वो नहीं करेंगे तो सिर्फ इसलिए कि अगर पाकिस्तान में आप एक एग्रेसिव पोस्चर लें और इंडिया को थ्रेट करें कि अगर उसने पाकिस्तान का बॉर्डर या लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस की तो मुंह तोड़ जवाब उसको दिया जाएगा। Culture and architecture. I believe music. They have beautiful music out there. They are good neighbors. Friendship and harmony. Music. We should unite with them. Cricket team is good in that. Coke studio from Pakistan is really good. The Lahore fort and everything is beautiful. People over there are just the same as us. There's not really any difference. They have beautiful eyes. Food is good. Oh, they have very pretty women. The women there are very pretty. Sufi music, I like it. It's a good country. I really want to visit there once in my lifetime. I really like the people on Zindagi, and I really love their serials and story. It's a very old saying like that. One a little bit mud in a good pond makes a whole pond dirty. It's like that because of some few people you can't blame whole Pakistan. Like The music coming out from Pakistan is really nice. So you see a lot of artists coming to Bollywood. I find them to be really respectable. They really respect people. Like the videos that I've seen on YouTube and everything. It's a very culturally rich country. We were all part of the same country earlier, and I think it'll just be perfect if we all can be together again. When anyone says Pakistan, all the positive things come up except one, that is terrorism, and that's not even in Pakistan, that's in a lot of countries. Cricket matches that used to happen in Sharjah. So yeah, that's a positive thought. Good memories attached to that. Yeah, that's right. brotherhood, everything is brotherhood. It's just the media that's making everything difficult. Peace is the best thing to do. Okay, what are your views about Indians? Indians के बारे में आप देखिए, इंडियंस पाकिस्तानी जो है ना, ये नेशनलिटी के नाम की वजह से हमने चेंज किया है। इंसान वहाँ भी रहते हैं, इंसान यहाँ भी रहते हैं, ठीक है। तो आई थिंक इंडिया इज लव। I don't know why Pakistani people hate Indians. अच्छे लोग हैं वो. I like Indians, and जब भी इंडिया का नाम सुनती हूँ एक लफ्ज़ दिमाग में आता है, that's विराट कोहली. Pakistan and India both are meaty treaties for each other. Okay. Views Indian movies ही आती हैं और Indian dramas ही आते हैं और टाइगर श्रॉफ आता है. I like India for its richness in its culture and the colors they have, and other than that, for the political views, of course, there are some things. मतलब मैं यही कहूँगी कि ताली दो हाथ से बजती है. I love their dance, like Bihari, and you know. India, Pakistan, just like two twin brothers separated at birth. हम ये नहीं सोचते, हम ये देखते हैं कि इंडियंस पाकिस्तानी, मैंने देखते हैं यार वो भी इंसान है, ठीक है, अशरफुल मखलूकात जो भी हम कहते हैं उनको, मतलब एक जैसे हैं। सिर्फ नेशनलिटी के नाम की वजह से हमारी नफरत बढ़ी हुई है। यार वो इंडियंस है, यार वो पाकिस्तानी है, इनसे बात मत करो, इनसे ताल्लुक तोड़ो। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। दोस्ती बढ़ाओ और अपना काम चलाओ यार आगे। और जब हम बाहर कहीं जाते हैं ना, इन वेस्टर्न और यूरोपियन कंट्रीज, तो वहाँ जब इंडियंस मिलते हैं तो भी लाइक वार्मथ होती है कि यार अपने इलाके का कोई बंदा आया। जब भी इंडिया का नाम आता है तो माइंड में पाकिस्तान इंडिया का मैच आ जाता है। So you think कि इंडिया और पाकिस्तान में होनी चाहिए फ्रेंडशिप? उनके होनी ऑब्वियसली होनी चाहिए। हमारी मतलब हमारा रिलेशन ही ऐसे, पाकिस्तान बनने से पहले भी तो देखें हम दोनों कौमें साथ रहती थी, और अब अगर थोड़े से बॉर्डर बन गए तो हम दोनों की नफरत और ज़्यादा बढ़ गई। यार हमारे तो अपने अपने बॉर्डर हैं, ये वो। इंडिया और पाकिस्तान के बारे में यही व्यूज़ है कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों हमसाया मुल्क हैं। हमें नेगेटिविटी को छोड़ के पॉजिटिविटी की तरफ जाना चाहिए, और मतलब इख्तिलाफ है जो हो मिल बैठ के खत्म करने चाहिए। If in life you ever come across any Indian, so आपका क्या बिहेवियर होगा उसके साथ? Depending upon he is an Indian, so he is basically a human being. I'll treat him as a basic human being, just like hi, hello, how are you? That's just basic stuff, nothing more. Okay.
So there would be no discrimination. No racism. Okay, that's good. ज़्यादातर वहाँ पाकिस्तान के इंडियंस को हेट क्यों करती है, इसकी वजह क्या है? आई थिंक ये एक राइवलिटी है जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक वो मतलब एक मेस क्रिएट किया हुआ है कश्मीर इशू को लेके, और वही मीडिया है और वो मतलब हर चीज़ की एग्जैजरेशन है जो लोगों को बताई जा रही है कि वो ये हो गया लाइन ऑफ कंट्रोल पे ये हो रहा है, तो सब कुछ वो है बेसिकली। मुझे नहीं लगता कि मतलब ऐसा बेसिकली मीडिया की वजह से ये सब कुछ हो, मीडिया की वजह से मीडिया शोइंग नेगेटिव थिंग्स अबाउट इट।